Hi, good afternoon everyone. Welcome to this daily live session of Unacademy Cat. My name is Ronak Shah, and from this session, we are starting completely a new series for Cat 2021, especially for those who find mathematics slightly difficult. Okay, so I am going to make it very easy for you all. So quickly show me a thumbs up if I am audible, everyone. Yes, hi Sanjay, good afternoon. Hi Sumit. Hi Siddharth. So guys, I have kept the name of this series as Basics of Maths for Non-Engineers. Okay, because normally if, as you know that engineers are good at maths, but non-engineers are, you know, somehow lacking in this particular subject because they have left mathematics long back, probably after that 10th standard. Of course, there are few students who have studied maths in 11th and 12th. But then yes, in case if you feel that maths is an Achilles hill for you, then I'm going to simplify it with this series of sessions. So please make sure that you are being with me every day at 2 p.m. Yes, awesome. I can see many students. And yeah, don't worry guys, I'm there to completely help you out for this. So hi Samir, hi Ayush, hi someone, I'm not able to see your name, it's just mentioned D. Hi Nalin, Mohit, everyone, good to see all of you. Hi Bhavna. So guys, are you all excited? Right, just 15 days, trust me, just 15 days and mathematics will no longer be boring or difficult for you. Because once you understand the basics and that too with you know, deep interest, definitely you'll find it you know, very interesting and easy to tackle. So once again, in case if you are new to my sessions, so this is my name and this is my educational background. I have completed my MBA. I'm also an engineer. Now here is an irony. I am an engineer, but I'm starting a series for non-engineers, guys. So it's purely because of my training experience over the period of last 12 years, I understood the difference between the understanding of non-engineers and engineers. And I have created a particular curriculum specifically for those non-mathematics students. So that is where my experience comes in the picture. Right, so keep learning guys. And yes, I have trained more than 20,000 students. And apart from that, I also have 5 years of industry experience. I personally appeared for CAT many times and scored 99 plus percentile in con section. I'm also a digital marketer and I teach all the subjects for CAT and other MBA entrance exams. I also help students to prepare for interview and help them while selecting colleges. So you can expect all this with me. So for that, what you need to do is first, please quickly be part of my Telegram group. It is unacademy_ronak shah. The link has been provided in the description. And apart from that, in case if you are coming across this channel of Unacademy for the first time, please subscribe to this channel and ask all your friends to learn on this India's largest online learning platform, that is Unacademy. You can also connect with me through my ID or Telegram ID, ronak_live. Okay, fine. So guys, let's quickly understand what all topics are we going to cover. Okay, everyone. Yes. So what all topics are we going to cover? Hi Nidhi, hi Srishti, Vaishnavi. Good afternoon, everyone. So here is the list of topics, guys. So we'll start with Vedic maths and calculation techniques. Many of you might have attended my previous sessions where I have already taught these techniques, but today once again we'll discuss that in detail, and this is what we are going to start with. So as part of Vedic maths and Caltech, we are going to discuss faster calculation techniques, be it addition, subtraction, multiplication, squares, cubes and all. Everything will be covered. Then some shortcuts, as I mentioned, and very important topic, digital sum. So I'll also you know, brief you about the digital sum. It's a small concept, but very useful, especially in eliminating the options. Okay. Then we'll discuss fractions and decimals. So guys, you can think it this way. For each of this topic, there is going to be one session. For each of this topic, there is going to be one session, almost one session. So I mean, you can understand the level of depth that we are going to get into. Okay, so bahut hi basic se hum karenge, dheere dheere hum padhai karenge ye particular sessions mein. The pace will be slow. Okay, so fractions and decimals mein hum decimals and fractions ke basic concepts samjhenge. जल्दी से उनका एडिशन सब्ट्रैक्शन वगैरह कैसे कर सकते हैं वो भी समझेंगे. देन वी विल आल्सो डिस्कस सर्ज एंड इंडाइसेस. राइट, सर्ज एंड इंडाइसेस. फॉर एग्जांपल, इफ आई आस्क यू क्वेश्चन लाइक दिस, 4:1.5. नाउ व्हाट इज दिस, व्हाट इज द वैल्यू ऑफ 4:1.5? सो दिस इज व्हाट वी आर गोइंग टू लर्न. ओके, आई मीन इफ आई आस्क यू 4 square, आई एम श्योर यू विल टेल मी 16, 4 cube 64. बट व्हाट इफ इट इज 4:1.5?
Once again, if I give this question to engineers, most of the engineers are able to answer this question. But non-engineers, they find it slightly surprising when they say power like 1.5, 2.5 and all. So if you are clear with the concepts of surges and indices, this will be no longer a difficult problem for you. Then we'll discuss the basics of logarithm. Now logarithm, many students find it very difficult, so I'm going to simplify it for you. Then factors, HCF, LCM, divisibility. So all these topics will be discussed. Same way, arithmetic. So important topics of arithmetic like percentage, profit loss, रेशियोज एवरेज. तो ये सबका हम बेसिक्स करेंगे, बेसिक्स करेंगे गाइस, ठीक है. सेम वे बेसिक्स ऑफ ज्योमेट्री एंड एलजीब्रा विल ऑल्सो बी डिस्कस्ड, राइट. सो दिस इज द कंप्लीट एजेंडा ऑफ द सीरीज ऑफ सेशन. सो यू नीड टू बी विथ मी एवरी डे एट 2 PM ऑन दिस चैनल अनअकैडमी कैट. ओके, डू नॉट फॉरगेट टू बी पार्ट ऑफ माई टेलीग्राम ग्रुप. सो लेट्स बिगिन विथ अवर फर्स्ट सेशन. That is Vedic Maths and Caltech Part 1. You know, this particular topic is going to be covered in about 2 to 3 parts, right? Depending upon how much more inputs you need. So, आज का हमारा agenda क्या है? So, पहली चीज़, how to improve speed of calculation. काफी सारे students एक बहुत ही simple सा सवाल पूछते हैं, sir, calculation speed कैसे बढ़ाए? I'm going to answer that question, okay? And I'm going to prove it also. Then some calculation shortcuts like squares and multiplications. ठीक है, एंड विल हैव प्रैक्टिस क्वेश्चंस आल्सो, राइट. ओके गाइस, बट बिफोर दैट जस्ट टू क्विकली टेल यू, अनअकैडमी चैंपियंस लीग इज कमिंग अप. देर आर सम अमेजिंग प्राइजेस. इट इज ऑन 31st Jan. सो इन केस इफ यू हैवंट डाउनलोडेड अनअकैडमी लर्निंग ऐप, क्विकली डू इट एंड यू कैन अनलॉक इट यूजिंग माई कोड Chaten, एंड देन यू कैन बी पार्ट ऑफ सच अमेजिंग कॉन्टेस्ट लाइक अनअकैडमी कॉम्बैट, अनअकैडमी चैंपियंस लीग एंड ऑल. एज यू नो, रिसेंटली अनअकैडमी कॉम्बैट वॉज कंडक्टेड, राइट. नाउ लेट्स टॉक अबाउट वन थिंग, के इन कैट यू आर प्रोवाइडेड कैलकुलेटर. सो व्हाई आर वी टॉकिंग सो मच अबाउट कैलकुलेशन एंड कैलकुलेशन स्पीड? इजंट दैट अ वैलिड क्वेश्चन एवरीवन? क्या आपको पता है कैट में कैलकुलेटर प्रोवाइड किया जाता है? जस्ट शो मी अ थम्स अप इफ यू आर अवेयर अबाउट दैट. एंड कैन यू ऑल्सो टेल मी विच आर दी अदर एग्जाम्स, विच आर दी अदर MBA एंट्रेंस एग्जाम्स वेर यू गेट एक्सेस टू कैलकुलेटर? एवरीवन प्लीज टाइप इट इन द चैट बॉक्स. कैट में तो आपको कैलकुलेटर मिलता ही मिलता है, दूसरे कौन से एग्जाम है जिसमें आपको कैलकुलेटर मिलता है? जैसे आप कैट का विंडो देखोगे तो उसमें एक बटन होता है, ऐसा कैलकुलेटर का बटन होता है, आप उसके ऊपर क्लिक करोगे कैलकुलेटर आ जाएगा. यस, तो दूसरे कौन से MBA एंट्रेंस एग्जाम है जिसमें कैलकुलेटर आता है? आयुषी सेइंग जैट. गाइस, जैट में कैलकुलेटर नहीं आता है. नो, जैट में कैलकुलेटर नहीं है, राइट. मैं तो MBA एंट्रेंस एग्जाम की बात कर रहा हूं, आप JEE में कहां ले गए? ओजस. और कौन से एंट्रेंस एग्जाम है जिसमें कैलकुलेटर प्रोवाइड किया जाता है? स्नैप में कैलकुलेटर नहीं होता है, स्नैप में कैलकुलेटर नहीं देते हैं. गाइस, इनफैक्ट देर आर नो अदर इंडियन MBA एंट्रेंस एग्जाम जिसमें कैलकुलेटर दिया जाता हो, ठीक है. और कोई MBA एंट्रेंस एग्जाम में कैलकुलेटर नहीं मिलता है, GMAT में कैलकुलेटर मिलता है आपको, ठीक है. बट व्हाट आई एम सेइंग इज, तो यहां पे पहली चीज, हम कैट के अलावा दूसरे भी MBA एंट्रेंस एग्जाम लिखने वाले और उसमें तो कैलकुलेटर अवेलेबल नहीं है. सो एनीवे वी नीड टू वर्क ऑन आवर कैलकुलेशन स्पीड. इवन इफ आई टॉक अबाउट जस्ट कैट, गाइस दिस इज द कैलकुलेटर दैट यू सी, दिस इज द एक्चुअल कैट ऑन स्क्रीन कैलकुलेटर जिसका मैंने आपको यहां पे एक पिक्चर दिखाया है, एक एप्लीकेशन दिखाया है. यहां पे CMAT में भी कैलकुलेटर नहीं होता है निधि, ओके. तो अभी यहां पे अगर आप देखोगे, सपोज आपको एक कैलकुलेशन करना है 69 प्लस से 122, आपको ये एडिशन करना है 69 प्लस 122. जस्ट इमेजिन अगर आप कैलकुलेटर से ये करते हो तो आपको कैसे करना पड़ेगा? सो यू विल हैव टू टेक योर कर्सर ऑन 6, आपको उसको क्लिक करना पड़ेगा क्योंकि कीबोर्ड डिसेबल रहता है कैट एग्जाम में. तो आप सिर्फ माउस से आप ये कैलकुलेटर को ऑपरेट कर सकते हो. तो आपको 6 प्रेस करना पड़ेगा, फिर 9 को प्रेस करना पड़ेगा, फिर आपको प्लस की साइन प्रेस करनी पड़ेगी, ठीक है. फिर आपको 1, 2, 2 ये प्रेस करोगे, फिर इक्वल टू प्रेस करोगे, तब जाके यहां पर आंसर डिस्प्ले होगा. आर गेटिंग दिस पॉइंट? फिर यहां पर आंसर डिस्प्ले होगा. तो इतने सारे स्टेप्स करने में लगता आसान है, लेकिन आपके कम से कम 5 सेकंड चले जाएंगे. यू विल लूज 5 सेकंड, 5 to 6 seconds इफ नॉट मोर, राइट. बट अगर यही चीज मैं अगर मेंटली कर पाता हूं,
अगर यही चीज मैं मेंटल कैलकुलेशन से कर पाता हूं, मैं सीधा इसका आंसर 191 लिख देता हूं, मेरा काम कितना आसान हो गया। सो दिस इज व्हाट वी आर गोइंग टू डिस्कस के हमें हम कैसे ये कैलकुलेशन जल्दी से कर ले, राइट। दिस इज जस्ट बिगिनिंग गाइस। मैंने क्या किया, ये 191 कैसे आ गया, तो मैंने क्या किया 122 से एक वन माइंड में इस तरफ शिफ्ट कर दिया, तो ये नंबर मेरा बन गया 70। अब मुझे 121 में 70 ऐड करना है। आई एम श्योर एनी किड कैन ऐड 17 121, वेरी सिंपल, इजंट दैट। 70 प्लस 121 करना है तो काफी आसान लग रहा है कि नहीं। तो बस हमें यही चीजें थोड़ी समझनी है कि कैसे हम जल्दी से जल्दी ये कैलकुलेशन करें। एवरीवन, आर यू ऑल विथ मी? Yes, so yeah, do not forget to press the like button and please share it with all your friends. So if you are enjoying my sessions, definitely communicate to your friends through various social media pages. Like you can post my session link on your FB page or Instagram page, particularly a particular session that you have enjoyed the most. जैसे आज का सेशन अगर आपको काफ़ी अच्छा लगा, डेफिनेटली हम जो चीज़ें हमें अच्छी लगती है हम क्या करते हैं, उसको हम अपने यू नो FB या इंस्टा पेज पे शेयर करते हैं कि नहीं। जरूरी नहीं है कि वो पानी पूरी की डिश ही हो, इट कैन ऑल्सो बी अ मैथमेटिकल कॉन्सेप्ट, राइट गाइज। सो प्लीज डोंट शाई अवे फ्रॉम शेयरिंग दिस सेशन लिंक्स। येस, कैन आई एक्सपेक्ट ऑल ऑफ यू टू डू इट? क्विकली शो मी अ थम्स अप। राइट, सो वंस अगेन कमिंग बैक टू दिस पार्ट गाइज, दो चीजें हैं कि हमें कैलकुलेशन स्पीड इंप्रूव करनी है। भले ही कैट में कैलकुलेटर अलाउड है, बट इन नो अदर एंट्रेंस एग्जाम यू गेट एक्सेस टू कैलकुलेटर, राइट। सेकेंड, इवन इन कैट इट्स एन ऑन स्क्रीन कैलकुलेटर एंड ऑपरेटिंग दैट इट्स नॉट दैट ईजी। मतलब माउस से आपको कर्सर को हर एक नंबर पे ले जाना होगा, सो स्मॉलर कैलकुलेशन हैज टू बी टैकल्ड इन योर माइंड, राइट। ओके, सो निधि सेइंग सर पहले एक्सटर्नल करे फिर एडवर्टाइजमेंट करे। ओके, एक्सटर्नल एस्टिमल, निधि आई एम नॉट गेटिंग योर वर्ड, राइट। पहले इस्तेमाल करे, ओके, पहले इस्तेमाल करे, ओके, हाँ ग्रेट, फाइन। हाय ऋतुजा, ओके। सो गाइज, आई एम श्योर ऑल ऑफ यू आर क्लियर। सो देन कम्स दिस क्वेश्चन, हाउ टू इंक्रीज द स्पीड ऑफ कैलकुलेशन। आई एम वंस अगेन टॉकिंग अबाउट दोज नॉन मैथमेटिक्स स्टूडेंट्स, ठीक है। अगर यहाँ पे इंजीनियर अपना दिमाग लगाने जाएंगे, उनको ऐसा लगेगा सर व्हाट सिली थिंग्स आर यू टॉकिंग अबाउट, राइट। बट दोस्तों, जिसका मैथ्स वीक है, आप उनकी भावनाओं को समझोगे तो जो मैं कह रहा हूं वो आपको थोड़ा सा सही लगेगा, राइट। सो प्लीज अंडरस्टैंड देयर फीलिंग्स ऑल्सो, प्लीज एम्पेथाइज विद देम, राइट। दिस इज माय पॉइंट। ऑफ कोर्स आई रियली डोंट हैव एनी इश्यू इफ यू आर एन इंजीनियर एंड यू आर अटेंडिंग माय सेशन। इनफैक्ट लेट मी टेल यू, अबाउट 20-25% स्टूडेंट्स हु आर अटेंडिंग दिस सेशन आर इंजीनियर्स, बिकॉज इवन दे यू नो अ स्मार्ट इंजीनियर नेवर बी ओवर कॉन्फिडेंट। He or she always wants to ensure that he knows everything, and that too in the best possible way. And that's the reason many of the engineers also attend my basics of math session year on year. And I'm sure many engineers who are present would agree with this. Achha, by the way, can you quickly write your educational background? All those who are watching me live right now, can you please tell me about your educational background? Come on, guys. Har koi, Nidhi, Rutuja, Sumit, Ishani, Vaishnavi, आयुष, सिद्धार्थ, ओजस। सिद्धार्थ मैं तो आपको जानता हूँ, ओजस को भी जानता हूँ और काफ़ी सारे और स्टूडेंट्स को जानता हूँ, संजय, आयुष, राइट, मोहित, नलिन, भावना। कम ऑन गाइस, प्लीज क्विकली टेल मी व्हाट इज योर एजुकेशनल बैकग्राउंड, राइट। जस्ट यू नो बीकॉम मेडिकल, ओके, सी वी हैव वन मेडिकल स्टूडेंट। एवरी ईयर आई कम अक्रॉस 2-3 मेडिकल स्टूडेंट्स who prepare for MBA, and it's definitely a good idea, right? Because business education is fruitful for everyone, whether you are an artist or an engineer or a BCom student or a medical student. Okay, right. So we have Nalin, who is computer engineer. Where is Siddharth? Siddharth, apna background bhi likho jara. Okay. Oh, we have Yogita Chaudhary, who is BSc Mathematics. Yogita, fine. ठीक है, विशाल इज डूइंग पॉलिटिकल साइंस, प्रिया इज थर्ड ईयर बीकॉम स्टूडेंट, फाइन ग्रेट। सो गुड टू सी ऑल ऑफ यू गाइस, एंड मेक श्योर दैट यू आर अटेंडिंग ऑल माय सेशन। वी हैव यश हु इज अ मैकेनिकल इंजीनियर, सिद्धार्थ इज बीटेक, राइट। सो सी, देयर आर मेनी स्टूडेंट्स हु आर फ्रॉम इंजीनियरिंग बैकग्राउंड, राइट। सो नो हार्म, इट विल बी हेल्पफुल टू एवरीवन।
Come on. So guys, coming back to the question, how to increase the speed of calculation? The first thing is, this is once again for those non-engineering student guys, improve your mental calculation capabilities. ओके तो आपको अपनी मेंटल कैलकुलेशन कैपेबिलिटी इंक्रीज करनी होगी. जैसे मैं जैसे ही एक नंबर देता हूं 15+8 एक एडिशन देता हूं, सब लोग इसको जल्दी से कर लेते हैं, ज्यादातर लोग इनफैक्ट जल्दी से कर लेते हैं. अगर आप ऐसे ऐसे कर रहे हो दोस्तों तो चैलेंज है, वो तो मत ही करना. बट ज्यादातर लोग मुझे आंसर जल्दी से बता देते 23. लेकिन अगर मैंने नंबर दे दिया 115+88, अब यहां पे लोग सोचना ही बंद कर देते और सबसे पहले इसको नोटबुक में लिखेंगे 115+88, फिर 5+8 13, 3 ओवर हियर, 1 इज योर कैरी, 0 1 इज योर कैरी, इस तरीके से करना शुरू कर देते हैं. तो आप लोग सबसे पहले कोशिश करना शुरू करो. आज से यू विल प्रॉमिस योरसेल्फ एंड ऑफ कोर्स टू मी दैट यू विल नॉट यूज पेन एंड पेपर व्हेन इट कम्स टू एडिशंस ऑफ दिस काइंड ऑफ नंबर्स. जब भी ऐसे नंबर्स आएंगे आप पेन पेपर यूज नहीं करोगे. यू स्टार्ट ट्राइंग फॉर मेंटल कैलकुलेशन. जैसे जैसे आप ट्राई करते जाओगे योर मेंटल स्पेस विल इंक्रीज, योर माइंड विल बी एबल टू प्रोसेस मोर नंबर्स. अब तक आपको ऐसा लगता है कि आपका माइंड सिर्फ सिंगल डिजिट एंड टू डिजिट नंबर को प्रोसेस कर सकता है, थ्री डिजिट नंबर कभी हो ही नहीं सकता. लेकिन आप अगर माइंड पे जोर डालोगे वो अपनी स्पेस बढ़ाएगा और वो ज्यादा डेटा को प्रोसेस करना शुरू करेगा. गाइस दिस इज अ प्रूवन फैक्ट. आप सब लोगों ने बचपन से कहीं ना कहीं पढ़ा होगा कि वी यूज लेस देन 1% ऑफ आवर ब्रेन कैपेसिटी. दिस इज व्हाट आई एम टॉकिंग अबाउट. ओके सो प्लीज स्टार्ट डूइंग इट, दैट्स अ फर्स्ट थिंग. सेकंड, अटेंड ऑल द सेशंस ऑफ द सीरीज. ये जो 2 PM सीरीज के सारे सेशन अटेंड करो. ऐसा नहीं कि आज एक अटेंड किया कल नहीं किया परसों किया, ऐसा नहीं होना चाहिए. अटेंड सेशंस रेगुलरली. यस वंस इन अ व्हाइल इफ यू मिस आउट सर्टेन सेशन यू कैन डेफिनेटली वॉच द वीडियो, बट कोशिश करो आप सारे सेशन लाइव अटेंड करो. यू नो लाइव लर्निंग का अलग ही इम्पैक्ट होता है, साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट है. यू आर ऑलवेज श्योर कि सर इज इन फ्रंट ऑफ मी एंड इफ आई आस्क अ क्वेश्चन सर विल एड्रेस इट. जब आप रिकॉर्डेड देखते हो तो हमेशा एक बैक ऑफ द माइंड सबकॉन्शियस माइंड में एक डर रहता है कि अगर मुझे ये नहीं समझ में आया कौन समझाएगा. यस सो प्लीज ट्राई टू अटेंड ऑल द सेशंस लाइव एंड प्रैक्टिस ऑन रेगुलर बेसिस. गाइस जब भी आप कोई टॉपिक कर लो तो खुद से थोड़े क्वेश्चन उसके ऊपर करने की कोशिश करो. तो दिस आर द मंत्रास टू इंक्रीज योर स्पीड ऑफ कैलकुलेशन. एंड प्लीज शेयर योर इम्प्रूवमेंट आफ्टर 15 days. अगर आपको लगता है कि आपको इम्प्रूवमेंट हुआ है ये सीरीज से, प्लीज ग्रुप पे पोस्ट करना. कौन सा ग्रुप है मेरा? तो unacademy_RonakShah. इस ग्रुप पे मुझे बताना कि सर डेफिनेटली मुझे फायदा हुआ इस सीरीज से. यस एवरीवन, चलो तो इसके साथ में हम आगे बढ़ते हैं. नाउ बिफोर यू स्टार्ट गाइज, सबसे पहले आपको ये चीजें पता होनी चाहिए. स्क्वायर्स ऑफ 1 to 25 नंबर्स. क्या आप सबको 1 to 25 नंबर्स के स्क्वायर्स याद है? प्लीज टाइप येस और नो इन द चैट बॉक्स. कम ऑन क्विकली, I just want to see how many of you remember squares of numbers up to 25. अगर आपको याद है yes लिखो, नहीं याद है no लिखो, जल्दी से. Okay, Prince is saying till 20. Ishani is saying not at all. ओके वैष्णवी saying not all. ओके तो गाइज आज के सेशन के बाद में हमें ये श्योर करना होगा कि हमें ये स्क्वायर्स याद रह जाए. तो हम बात का इंतजार क्यों करें, लेट्स डू इट राइट नाउ. आई एम श्योर सबको 1 to 10 नंबर के स्क्वायर्स तो याद हो गए ही हो गए, राइट? 1 to 10 नंबर्स के तो स्क्वायर्स याद हो गए ही हो गए. ओके सो विशाल इज saying 1 to 30 भी उसको याद है, अमेजिंग. ठीक है, इनफैक्ट आफ्टर 3-4 मंथ्स आई एम गोइंग टू टेल यू कि आपको 30 नंबर्स तक के स्क्वायर्स याद होने चाहिए एक्चुअली, पर अभी के लिए हम 25 तक श्योर कर लेते हैं. सो 1 to 10 सबको याद हो गए. गाइस कैन यू क्विकली टेल मी व्हाट इज स्क्वायर ऑफ 11? जल्दी से टाइप करो चैट बॉक्स में 11 स्क्वायर, प्लीज टाइप इट इन द चैट बॉक्स. कम ऑन लेट्स डू इट गाइस. जिसको याद नहीं है अभी याद कर लो. पल्लवी, YouTube पे जो भी सेशन होता है वो ऑटोमेटिकली सेव हो जाता है, उसमें मुझे कुछ करने की जरूरत नहीं होती है, राइट? ओके गाइस, व्हाट इज 12 स्क्वायर? कम ऑन 12 स्क्वायर एवरीवन. या सो 12 स्क्वायर इज करेक्ट, इट्स 144, है ना? व्हाट इज 13 स्क्वायर?
Quickly, guys, let's quickly finish. Let's make sure that all of us remember. 169, do you all agree? Keep writing in the chat box. Jaldi se yaad kar lete hai abhi. Theek hai, 14 square. Everyone, 14 square. I'm sure all of you would agree. 196. 196, yes or no? Ab sab logo ko mujhse pehle answer chat box mein type kar lena hai. 15 square. 15 square. What is 15 square? Everyone. Yes, it is 225. Hai na? Okay. 16 square. Chalo, ye kitne logo ko yaad hai? 16 square kitne logo ko yaad hai? Come on, guys. 256. Absolutely correct. 256. 17 square. देखो मैं इसके बाद आपको कुछ shortcuts बताने वाला हूँ, कुछ important points बताने वाला हूँ, ये जो सारे squares मैं लिख रहा हूँ उसको याद रखने के, कुछ मैं important tips and tricks दूंगा, immediately याद रह जाएगा. That's the reason I'm writing all the square up to 25. Okay? Yes. Okay. 17 square is 289. Everyone, that's correct. देखो काफी लोगों को 17, 18 में दिक्कत होती है. 18 square, everyone, what is 18 square? निहारिका प्लीज चेक, निहारिका अंबाती. सो आप प्लीज अपना कनेक्शन चेक करो, स्क्रीन को टच करो एंड चेक दैट रेड दैट डॉट बिसाइड लाइव टेक्स्ट. वो लाइव के बाजू वाला डॉट रेड होना चाहिए, शायद आपका ग्रीन होगा. यू आर एक्चुअली बिहाइंड. 324, एक्सीलेंट गाइस. 19 स्क्वायर, व्हाट इज 19 स्क्वायर? कम ऑन एवरीवन, 19 स्क्वायर. 361, that's correct. Only few of you got it right. 19 square is 361. Hai na? Okay, guys, wait for the amazing points that I'm going to tell you about the squares. And you'll be surprised, especially if you're just starting your preparation. Trust me, you will be surprised how beautiful and interesting this mathematics is. 20 square, ye bhi koi puchne wali baat hai. Ye to 400 hi hota hai. बिल्कुल ये छोटे बच्चे की तरह एकदम अच्छे से लर्न करना है आप सबको, ठीक है? चलो फिर हम देखते हैं 21 स्क्वायर. व्हाट इज 21 स्क्वायर? हु विल टेल मी? कम ऑन. यस, 21 स्क्वायर एवरीवन, इट्स 441, है ना? राइट. 22 स्क्वायर, 484, यस और नो? Yes, 22 square 484. 23 square, अब मैं ये जल्दी से लिख देता हूँ, 529. 24 square, it's 576. And 25 square भी सबको याद होगा, 625. तो आपको ये सारे squares याद रख लेने हैं, जल्दी से देख लो इसको, quickly. And yes, do not forget to press the like button. अभी तक भी काफी लोगों ने like नहीं किया है, तो जल्दी से दबा दो like button. Okay, and please ask all your friends to join us from tomorrow. क्योंकि जब भी मैंने basics of maths के session लिए हैं, normally there are 50-60 students who are willing to learn. It's just that probably some students are not aware that such series has started. You know, so please be here and inform all the students. मैंने group पे तो post किया ही है. Correct. तो guys, अभी यहाँ पे मैं आपको कुछ important points बताता हूँ square के बारे में. You know, आप कोई भी, everyone, now pay attention and look at this. आप कोई भी odd number का square ले लो. Look at the odd number square. The last digit will always be odd. Do you agree with this? The last digit will always be odd. But look at the second last digit. It will always be even. The tens digit, that is the second last digit, will always be even. Look at this. 2, 6, 2. You take any odd number, the second last digit will always be even or zero. Zero ho nahi sakta, sorry, even hi hoga. Are you getting this point, everyone? Come on, quickly show me a thumbs up. Kya ye sabko yaad rahega? So maine kya kaha? Tens digit of odd number square. Is always even. This is the first point. Then one more thing. Look at the difference between squares. Difference between consecutive squares.
गाइज अगर मैं सपोज 11 का स्क्वायर, 12 का स्क्वायर, 13 का स्क्वायर या फिर मैं यहाँ पे 1 स्क्वायर, 2 स्क्वायर, 3 स्क्वायर ऐसे लिखता हूँ, 1 स्क्वायर, 2 स्क्वायर, 3 स्क्वायर, 4 स्क्वायर एंड सो एंड सो फोर्थ, व्हाट इज द डिफरेंस? लुक एट दिस. सो डिफरेंस इज 3, 5, 7 एंड सो एंड सो फोर्थ. सो डिफरेंस इज ऑलवेज यू नो कॉन्सिक्यूटिव ऑड नंबर्स. गाइज दो कॉन्सिक्यूटिव नंबर के स्क्वायर का बीच का डिफरेंस हमेशा ऑड ही आएगा, और वो क्या बनता है? कॉन्सिक्यूटिव ऑड नंबर बनता है. याद रहेगा सबको ये. सो डिफरेंस ऑफ बिटवीन कॉन्सिक्यूटिव स्क्वायर्स इज ऑलवेज ऑड, राइट? एक पैटर्न बनेगा उसमें, डिफरेंस का भी एक पैटर्न बनेगा. एंड एक और इंटरेस्टिंग पॉइंट बता देता हूं अबाउट द स्क्वायर्स एवरीवन. सो लास्ट डिजिट ऑफ एनी स्क्वायर नंबर कैन नॉट बी 2, 3, 7, 8. ये कभी नहीं हो सकता. लास्ट डिजिट कभी भी ये नहीं हो सकता. याद रहेगा ये पॉइंट, 2, 3, 7, 8 नहीं आएगा. देखो क्या कहीं पे भी आपको लास्ट में 2 या 3 या 7 या 8 दिख रहा है? नहीं दिखेगा. कोई भी नंबर के स्क्वायर में लास्ट डिजिट 2, 3, 7, 8 नहीं आता है, राइट एवरीवन? सो आप ये पॉइंट्स को याद रखे, अभी स्क्वायर्स को देखो, आप आसानी से उसको जल्दी से याद कर सकते हो. Is that clear? So these are some interesting points about squares. I'm sure all of you would have understood this, right? Okay. So guys, before we go ahead, let me quickly show you the complete schedule, right? So there are two new series that we are starting. One is of course QA Basic and DI. DI मैंने कल से शुरू किया है, QA Basic आज से शुरू किया है. So these are new series by the way. Okay. उसके अलावा Unacademy Learning App पे आप मेरा क्वांट के सेशन अटेंड कर सकते हो मंडे टू सैटरडे इवनिंग 8 to 9 PM. जैसे आज मैं एवरेजेस कराने वाला हूं, तो आप मुझे 8 बजे भी अनअकैडमी लर्निंग ऐप पे ज्वाइन कर सकते हो. इन केस इफ यू हैवन डाउनलोडेड अनअकैडमी लर्निंग ऐप, देन प्लीज डाउनलोड इट एंड यू कैन अनलॉक इट यूजिंग माई कोड SHA10. ऑल दिस आर फ्री सेशंस. ये जो पहले दो कॉलम है वो सारे फ्री सेशंस है. एंड देन यू कैन ऑल्सो गो फॉर माई प्लस बैचेस अगर आपको थोड़ा और एनहांस करना है अपना लर्निंग. इफ यू नीड पर्सनल गाइडेंस एंड इफ यू आर लुकिंग फॉर मोर स्ट्रक्चर्ड प्रिपरेशन, डेफिनेटली यू कैन गो फॉर माई प्लस बैच. सो मेरे नए प्लस बैच शुरू हो रहे हैं स्टार्टिंग फ्रॉम 4th February. तो उसमें क्वांट मैं कराऊंगा और LRDI भी मैं कराऊंगा. मंडे टू फ्राइडे क्वांट कराऊंगा एंड सैटरडे संडे में LRDI कराने वाला हूँ. सो यू कैन ऑल्सो स्टार्ट विथ माई प्लस बैचेस. तो जल्दी से आप मुझे प्लस पे भी ज्वाइन कर सकते हो. एंड देर आर फ्यू अदर एडुकेटर्स हुज बैच आर स्टार्टिंग. सो एवरी मंथ प्लेंटी ऑफ न्यू बैचेस आर स्टार्टिंग फॉर कैट 2021. सो दिस इज द टाइम द यू नो वेयर यू कैन एक्चुअली गो फॉर प्लस सब्सक्रिप्शन. एंड हियर आर द वेरियस सब्सक्रिप्शन प्लान. सो डेफिनेटली यू कैन गो फॉर 24 months प्लान सो दैट यू कैन गेट एक्सटेंडेड सपोर्ट. नॉट बिकॉज आई वॉन्ट यू टू रिपीट, बट यू विल रिक्वायर सपोर्ट टिल April 2022. ओके. एंड द प्राइसिस इफ यू लुक एट दे आर वेरी इकोनॉमिकल. अप्लाई दिस कोड एंड यू विल गेट एडिशनल 10% वेवर. मैक्सिमम आपको वेवर मिलेगा जब आप मेरा कोड यूज करोगे SHA10. ओके. सो गो फॉर प्लस. इनफैक्ट इफ यू आर प्लानिंग फॉर एनी अदर एंट्रेंस एग्जाम यू कैन स्टिल यूज माई कोड एंड यू कैन टेक द सब्सक्रिप्शन. आपको वो सारे वेवर्स यहाँ पे भी मिलेंगे. आप कोई भी कोर्स के लिए जा रहे हो, जस्ट वन कोड SHA10. इन केस इफ योर फ्रेंड्स आर गोइंग यू कैन टेल देम सो दे विल गेट द डिस्काउंट ऑफ 10%, राइट? फाइन गाइज, चलो. सो लेट्स कम बैक टू द सेकेंड पार्ट. बिफोर यू स्टार्ट, एज आई मेंशन, यू शुड हैव रिमेंबर द स्क्वायर्स ऑफ 25 नंबर्स एंड यू ऑल्सो नीड टू रिमेंबर क्यूब्स ऑफ 1 to 15 नंबर्स. गाइज आपको 1 से 15 नंबर के क्यूब्स की बहुत जरूरत पड़ने वाली है, तो इसको याद रख लो. एग्जाम में ना कैलकुलेटर यूज करने की जरूरत होनी चाहिए, ना उधर कैलकुलेशन करने बैठने की जरूरत होनी चाहिए. आपको इसको याद रख लेना पड़ेगा. तो मैंने आपकी स्क्रीन पे डिस्प्ले किया है, आप चाहो तो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है? इसका स्क्रीनशॉट ले लो और इसको अच्छे से याद कर लेना. अभी क्लियर एवरीवन? कैन आई एक्सपेक्ट ऑल ऑफ यू टू रिमेंबर दिस क्यूब बाय टुमारो? शो मी अ थम्स अप. योर थम्स अप विल बी लाइक योर प्रॉमिस टू मी कि आप कल तक ये याद करके आ जाओगे. 1 से 25 नंबर के स्क्वायर्स एंड 1 से 15 नंबर के क्यूब्स. जल्दी से, आज मैं बहुत सारे प्रॉमिसेस लेने वाला हूं आपसे. कम ऑन, आई वॉन्ट ऑल माई व्यूअर्स टू शो मी थम्स अप. इतना तो कर ही सकते हैं दोस्तों. इट्स इक्वलेंट टू रिमेंबरिंग 3 friends मोबाइल नंबर्स. यार इतना सिंपल है, 3 लोगों के मोबाइल नंबर याद रखने हैं बस, ठीक है? ग्रेट. तो मैं कल सबको पूछूंगा एंड आई वॉन्ट ऑल ऑफ यू टू रिमेंबर. नाउ गाइज, अनदर थिंग दैट आई नॉर्मली रिकमेंड स्टूडेंट्स इज टू रिमेंबर सर्टेन पावर्स ऑफ दिस डिजिट्स 2, 3 एंड 5.
गाइस चूंकि 10 पावर तक वैल्यू याद रख लेना, जैसे 2:2 आपको पता है 4 है, 2:3 8, 2:4 16, काफी लोगों को 2:5 और 6 तक याद होता है, लेकिन ये सब आपको याद रखना है, अप टू 10 तक याद रखना है. आर यू गेटिंग दिस पॉइंट? इन फैक्ट यू शुड बी एबल टू टेल मी दिस पावर्स लाइक दिस. लेट मी टेल यू. सो 2:1 to 2:10 में यहां पे आपको बोल के दिखा रहा हूं एवरीवन. 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128, 256, 512, 1024. मैंने सारी पावर बोल दी. आपको बिल्कुल वैसे ही याद होनी चाहिए, ठीक है? आपको बिल्कुल वैसे ये पावर याद होनी चाहिए, ठीक है? तो ये भी कल तक हो जाना चाहिए. बहुत ही सिंपल है गाइस. सेम वे राइट. ओके मोहित, इतना लंबा नहीं चाहिए मुझे, ठीक है? इतनी छोटी चीज के लिए नेक्स्ट मंथ तक जाने की जरूरत नहीं है, कल ही हो जाना चाहिए गाइस. सेम वे यू नीड टू रिमेंबर पावर्स ऑफ 3 अप टू 3:6. ये 3:6 तक याद रखना एंड सेम वे 5:6 तक याद रखना गाइस. वी यूज देम सो फ्रीक्वेंटली, वी यूज देम सो फ्रीक्वेंटली दैट इट्स बेटर टू रिमेंबर देम वेल इन एडवांस, ठीक है? इमरान जाइन, व्हाई डू यू वांट टू डाउनलोड द वीडियोस? आप ऑफलाइन में उसको सेव करके रख सकते हो. YouTube आपको वो फीचर प्रोवाइड करता है, ऑफलाइन में आप सेव करके रखो, ठीक है? अदरवाइज ऑन अनअकैडमी लर्निंग ऐप इफ यू आर अ प्लस सब्सक्राइबर तो आप सारे वीडियो डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है? जो मेरे सेशन के वीडियो है वो अनअकैडमी लर्निंग ऐप से आप डाउनलोड कर सकते हो अगर आप प्लस सब्सक्राइबर हो तो. प्लस सब्सक्रिप्शन में आपको ये फीचर मिलता है. वन लास्ट थिंग गाइज दैट आई रिक्वेस्ट ऑल ऑफ यू इज ट्राई टू रिमेंबर टेबल्स ऑफ अप टू 20 नंबर्स. टेबल्स अगर आपके अच्छे हो गए दिस विल हेल्प यू इन मेकिंग फास्टर कैलकुलेशंस, फास्टर कैलकुलेशंस. इसके बिना एक चीज में एक बहुत ही सिंपल सा आपको एक छोटा सा पॉइंट बताता हूं गाइज. आई हैवंट सीन अ सिंगल स्टूडेंट हु हैज गॉट 80 plus percentile in CAT, जिसको 20 तक के टेबल्स याद ना हो, जिसको 20 तक के टेबल्स याद ना हो दोस्तों. तो अगर मतलब इससे ये प्रूव होता है, ठीक है, कि अगर आपको 80 के ऊपर भी जाना है कैट में, आपको 20 तक के टेबल्स तो आने ही चाहिए. मतलब इतना आपका कैलकुलेशन स्ट्रांग होना चाहिए कि आप 17 into 6 ऐसे करने नहीं बैठते हो कि 17 into 6, 6 7s are 42, 2 over here, 4 is carry. ऐसे करोगे आप 80 percentile के ऊपर भी नहीं जाओगे. 17 6s are 102 आपको याद ही होना चाहिए, ठीक है? हाँ आशीष, 12 तक नहीं चलेगा मेरे दोस्त, 20 तक करना पड़ेगा. अभी क्लियर एवरीवन? सो ऑल दिस थिंग्स आर प्रीकर्सर टू आवर कैट प्रिपरेशन. सो लेट्स बिगिन विथ आवर एक्चुअल प्रिपरेशन. ओके वंस अगेन गाइज, बिल्कुल अच्छे से हर रोज 2 बजे आपको यहां पे आ जाना है फॉर नेक्स्ट 15 days. 15 days के लिए हर रोज आपको 2 बजे आ जाना है. संडे क्लास नहीं रहेगा. संडे दोपहर में आप बिरयानी खा के सो सकते हो, ठीक है? जैसे मैं सोता हूं. बट बाकी के दिन मंडे टू सैटरडे आपको यहां पे 2 बजे आ जाना है. अभी क्लियर एवरीवन? राइट, एक्सीलेंट. ओके चलो, सो अभी हम शुरू करते हैं बहुत ही बेसिक चीज से कि कैलकुलेशन कैसे फटाफट किए जाए. गाइस कैलकुलेशन बिल्कुल माइंड में होने चाहिए आज के बाद से. अगर ऐसे नंबर्स आते हैं कैलकुलेशन के लिए आप पेन पेपर यूज नहीं करोगे, ठीक है? चलो लेट्स सी. तो जैसा मैंने आपको बताया 69 प्लस 23 आपको करना है दोस्तों. तो दो तरीके हैं. आप 69 में 23 का पहले 3 ऐड कर दो, ये सारा माइंड में करना है. सो 69 प्लस 3 कितना हो गया? 72. अब उसमें बाकी का ये 20 ऐड कर दो तो ये आ गया 92. एक तरीका हो गया, ठीक है? द अदर वे ऑफ थिंकिंग इज आप बैलेंस आउट करो. जितना हो सके उतने टेंस एंड हंड्रेड्स के मल्टीपल क्रिएट करो. जैसे यहां पे अगर मैं 23 से एक यहां पे शिफ्ट कर देता हूं तो कहने से 69 प्लस 1 70 हो जाएगा. अब 23 का कितना बचा? 22 बचा. सो 70 प्लस 22 कितना हो जाएगा? 92 हो जाएगा कि नहीं दोस्तों? क्या ये समझ में आ रहा है सबको? विशाल, यस. फॉर ऑल माई सेशंस गाइज यू कैन एक्सेस द PDFs. आपको मेरे हर एक सेशन के PDF मिलेंगे. आप अगर ये सेशन का डिस्क्रिप्शन देखोगे ना, ये वीडियो का डिस्क्रिप्शन देखो, उधर URLs है. यू कैन एक्सेस माई प्रीवियस सेशन करके यूट्यूब के और अनअकैडमी लर्निंग ऐप के. तो उसमें हर एक वो वीडियोज मैंने जहां पे रखे हैं उसके साथ में मैंने PDF डाउनलोड करने के URL भी रखे हुए.
अगर कोई भी दिक्कत होती है आप मेरे ग्रुप पे मुझे पिन करना और मैं आपको फिर से वो URL शेयर करूंगा. आई विल शो यू हाउ टू डू इट. इट्स अ वेरी सिंपल थिंग एवरीवन. यस हाय ईशा, गुड आफ्टरनून. राइट सो गाइज, वंस अगेन, क्या सब लोगों को ये क्लियर है कैसे किया हमने? 69 प्लस 1 कर दो 70, प्लस 20 कर दो 92, या फिर पहले 69 में ये 3 ऐड कर दो 72, प्लस 20 कर दो 92. आप कैसे भी करो बट आंसर आपका माइंड में आना चाहिए. ठीक है, चलो. सो प्लीज ट्राई फॉर दिस वन इन द सिमिलर वे. एवरीवन टेल मी द आंसर, कम ऑन क्विकली. डू नॉट यूज पेन एंड पेपर. भले ही गलत आंसर आ जाए किसी को कुछ नहीं दिखाना है. ठीक है, आंसर भले ही गलत आए बट आप करोगे माइंड में. प्लीज ट्राई टू बैलेंस इट आउट या फिर जैसे आपको करना है. जैसे मैं क्या करूंगा, 64 में से 3 यहां पे शिफ्ट कर दूंगा और 1 यहां पे शिफ्ट कर दूंगा तो ये मेरे नंबर बन गए 130, ये नंबर बन गया 150. 130 प्लस 150 करना तो आसान है और यहां पे बचेगा 60. आर गेटिंग दिस पॉइंट गाइस? क्या ये सबको समझ में आया? ये मेथड जो मैंने बताया, 64 से मैंने 3 यहां पे शिफ्ट कर दिया, 1 यहां पे शिफ्ट कर दिया तो ये नंबर अभी मेरा बन गया 130. ये 149 का बन जाएगा 150 और 64 की जगह पे क्या बचेगा? 60 बचेगा. सो 130 प्लस 150 हम माइंड में कर सकते हैं 280. 13 प्लस 15 28 तो होता है ना, तो 130 प्लस 150 इज 280 प्लस 60 कितना हो जाएगा? 340 हो गया. गाइस प्लीज पुट दिस थिंग इन प्रैक्टिस एंड आई एम श्योर यू विल फाइंड इट इफेक्टिव. द किड इन द बॉटम राइट इज स्टडिंग इन कंप्लीटली रॉन्ग पोस्चर. अरे मेरे दोस्त अर्पण, तुम आ गए. ओके यार, वो उस बच्चे की मर्जी. ठीक है, तुम उसमें भी क्यों घुस रहे हो? वो देखो कि वो स्टडी कर रहा है, ये मत देखो वो कौन से पोस्चर में स्टडी कर रहा है. ठीक है, वो बच्चा है, मन का सच्चा है लेकिन अकल का थोड़ा सा कच्चा है. राइट अर्पण? यस. ओके चलो दोस्तों. राइट, उसको उसकी तरीके से स्टडी करने दो. एटलीस्ट ही स्टडिंग करेक्ट गाइस. आई एम श्योर ऑल ऑफ यू अग्री विथ मी. हाँ अरे बिल्कुल अच्छे, ऐसे ही करो दोस्तों. इससे बैली कम होती है, इससे बैली कम होती है. ठीक है, या ग्रेट. सो आई एम श्योर ऑल ऑफ यू हैव अंडरस्टूड दिस. लेट्स टेक वन मोर क्वेश्चन. एवरीवन प्लीज टेल मी दिस वन. प्लीज डू नॉट यूज पेन एंड पेपर. हाय आशीष, गुड आफ्टरनून. विष्णु, प्रिंस, यस. अरे अर्पण, अर्पण है, पता नहीं उसने अपनी लाइफ किसके लिए अर्पण करी हुई है. समीर, एक्चुअली आई हैव सीन योर क्वेरी फॉर दैट DI वीडियो जो आपने कमेंट सेक्शन में डाली है. समीर अनफॉर्चुनेटली आई वॉज जस्ट ऑक्यूपाइड विथ समथिंग एल्स सो आई कुडंट रिवर्ट, बट आई पोस्ट माई कमेंट ओवर देयर ओनली. ठीक है गाइज, मेरे कोई भी वीडियो के बाद में अगर आपको कोई भी क्वेरी आती है कोई भी सेशन में, उसके कमेंट सेक्शन में डालो जैसे समीर संग्राल ने डाली थी. ठीक है ना, मैं उधर रिप्लाई करूंगा कि सर यहां पे आपने ऐसा क्यों किया है. आई विल रिप्लाई ओवर देयर इटसेल्फ. हाँ समीर, एंड आई नो एवरी ऑफ माई स्टूडेंट. मैं अपने हर एक स्टूडेंट को याद रखता हूँ, खास करके जो मुझे चैटबॉक्स में आंसर करते हैं. राइट, तो आप प्लीज मेरे साथ इंटरेक्ट करो. तो जब आपने देखा होगा मैं अपने ग्रुप पे काफी सारे स्टूडेंट्स को सजेशन देखता हूँ. किसी ने लिखा सर 91% पे मुझे कौन से IIT से कॉल आएगा, सो आई गाइड देम कि भाई आप ये कॉलेज के लिए चांसेस ले सकते हो और ये कॉलेज से आपको श्योर शॉट आएगा. राइट, सो ट्राई टू स्टे इन टच विथ मी, ट्राई टू इंटरेक्ट विथ मी सो आई अंडरस्टैंड व्हाट आर योर स्ट्रेंथ्स एंड व्हाट आर योर वीकनेसेस. ओके फाइन एक्सीलेंट. सो गाइज यस, इसको अगर मुझे करना है तो आप क्या कर सकते हो, पहले ये दो नंबर को सॉल्व कर लो क्योंकि मुझे दिख रहा है 7 प्लस 3 10 हो जाएगा तो 47 प्लस 63 क्या होगा, कैन आई से दिस इज 110. एवरीवन और मैं क्या कर सकता हूं, ये 222 से 1 यहां पे ऐड कर देता हूं तो इसको मैंने 120 बना दिया. अब मुझे ऐड क्या करना बचा, 221. आई एम जस्ट शोइंग यू अ थिंकिंग प्रोसेस. आई एम जस्ट शोइंग यू अ थिंकिंग प्रोसेस. ऐसा कुछ भी जरूरी नहीं है कि आपको ऐसे करना है. अल्टीमेटली यू नीड टू गेट फास्ट एंड एक्यूरेट आंसर.
ठीक है, विदाउट यूजिंग पेन एंड पेपर। ये चीज तो श्योर है, जब भी आप पेन उठाते हो आपकी स्पीड कम हो जाती है। यू नो देयर इज अ नाइस सेइंग गाइस, देयर इज अ नाइस सेइंग, यू नीड नॉट राइट, टू गेट इट राइट। ठीक है, ये एंट्रेंस एग्जाम के लिए गुरु मंत्र है। यू नीड नॉट राइट टू गेट इट राइट गाइज, रिमेंबर दिस एंड यू विल स्टार्ट बिलीविंग इट इन दैट। ओके, सो डेफिनेटली दिस विल बी वॉट 230 प्लस 221 इज 451। याप, है ना? ओके, सो आप इस तरीके से भी इसको कर सकते हो, अल्टीमेटली आंसर आना जरूरी है। चलो, सो नाउ गाइस सब्ट्रैक्शन। अब सब्ट्रैक्शन ऑफकोर्स काफी लोग करते हैं, बट ये तो मैं कभी रेकमेंड नहीं करूंगा। बोरो करो, कैरी करो, इतना टाइम किसके पास है दोस्तों? चार में से सात जाएगा नहीं, तो यहां पे जीरो किया, यहां पे चौदह किया, ये सब पता होना चाहिए लेकिन करना नहीं चाहिए आइडियली। तो मैं आपको सब्ट्रैक्शन के लिए एक सिंपल सा अप्रोच बता देता हूं। देयर इज अ मेथड कॉल्ड माइलस्टोन मेथड। माइलस्टोन मेथड, ठीक है, मैं हमेशा ये स्टूडेंट्स को सिखाता हूं। तो लेट्स अंडरस्टैंड व्हाट इज दिस माइलस्टोन मेथड फॉर सब्ट्रैक्शंस। एवरीवन ध्यान से सुनो। यू नो, आप सपोज पुणे से मुंबई जा रहे हो, पुणे से मुंबई जा रहे हो, तो बीच में आपने एक स्टोन देखा जो आपको बताता है कि ये डिस्टेंस इतना है और ये डिस्टेंस इतना है, तो डेफिनेटली आप टोटल डिस्टेंस फाइंड कर सकते हो। एग्जैक्टली द सेम वे, एग्जैक्टली द सेम वे यहां पे मैं क्या करूंगा, मेरे नंबर्स है 214 एंड 167, मैं बीच में एक कन्वीनियंट नंबर ले लेता हूं जो माइलस्टोन का काम करेगा 200। बीच का एक कन्वीनियंट नंबर ले लिया मैंने। अब मैं ये देखूंगा ये कितना दूर है इससे, 14, ये कितना दूर है इससे, कैन आई से दिस इज 33 अवे। सो ये कितना हो गया, 14 प्लस 33 इट्स 47। गाइस अगर आप इसको माइंड में करोगे ना तो काफी आसान रहेगा, राइट? आप ये सोचोगे कि 167 में मैं क्या ऐड करूंगा, तो मैं 200 जाऊंगा, ठीक है, तो 33 ऐड करेंगे, और 200 में मैं क्या ऐड करूंगा, तो मैं 214 जाऊंगा, तो 14 ऐड कर दो। सो एक्चुअली द गैप बिटवीन दिस 167 एंड 214 इज डेफिनेटली 47। ऑफकोर्स आप इससे फास्ट कर सकते हो, नथिंग लाइक दैट, बट यस दिस वुड हेल्प यू। एटलीस्ट आपका पेन साइड में रखने में तो मदद मिलेगी, फिर आगे जाके आप इसको कितना फास्ट करते हो, यू कैन क्रिएट योर ओन मेथड। क्या पता एक साल बाद आपका खुद का वीडियो आ जाए यूट्यूब पे, विच बिकम्स अ वायरल वीडियो, द बेस्ट मेथड फॉर सब्ट्रैक्शन। तो गाइज ऐसा कुछ नहीं है कि मैंने बताया मैं फैकल्टी हूं, मतलब मैं हमेशा सही होता हूं, ऐसा कुछ नहीं है। ये एडिशन सब्ट्रैक्शन वगैरह के लिए आप अपने मेथड निकाल सकते हो, राइट? एवरीवन थिंक्स इन अ डिफरेंट वे। हाँ आशीष, सो दैट्स अ रेफरेंस पॉइंट, लेट मी टेक अनदर एग्जांपल। जैसे अगर मुझे ये कैलकुलेशन करना है 2307 माइनस 1984, अब मैं कैसे करूंगा, तो यहां पे मैं माइलस्टोन ले लूंगा 2000, एक कन्वीनियंट नंबर ले लिया 2000। कैन आई से 2307 2000 से 307 दूर है, 1984 2000 से 16 पीछे है, सो टोटल गैप कितना हो गया, 307 प्लस 16 323, एज सिंपल एज दैट। और ये सारा माइंड में करो। यस ईशानी, जस्ट चेक, सॉरी पल्लवी, प्लीज चेक योर कैलकुलेशन, इट्स नॉट 343, इट हैज टू बी 323। यस दैट्स करेक्ट। ओके एवरीवन, सो आई एम श्योर ऑल ऑफ यू आर क्लियर विद द बेसिक थिंग्स। गाइज वी हैव जस्ट स्टार्टेड, अभी आज के सेशंस, आज का जो एक्चुअल एजेंडा है वो तो मैंने शुरू ही नहीं किया है। हम तो अभी सिर्फ कैलकुलेशन की बात करें, वी आर जस्ट टॉकिंग अबाउट बिफोर यू स्टार्ट, ठीक है ना? हम तो सिर्फ इसकी बात करें अब तक, अभी तक तो हमने शुरू भी नहीं किया है। सो जस्ट इमेजिन हाउ दिस सीरीज ऑफ सेशंस गोइंग टू बी। तो मैं आपको फिर से बताता हूं कि अगर आप इसको रेगुलरली अटेंड करोगे गाइस, यू विल गेट मैक्सिमम बेनिफिट, यू विल गेट मैक्सिमम बेनिफिट, सारे कॉन्सेप्ट्स आपके क्लियर हो जाएंगे, राइट? डीआई के लिए ले लो या फिर आप क्वांट के लिए ले लो, सबके लिए ये सेशंस हेल्पफुल रहेंगे। चलो, और ऑफकोर्स मैं काफी सारे पजल्स वगैरह भी देता रहूंगा, सो यू विल ऑल्सो बी एबल टू इम्प्रूव योर लॉजिक, राइट? ओके ग्रेट, सो वी हैव ऑलमोस्ट 45 स्टूडेंट्स एंड अभी तक लाइक तो 31 है, 45 स्टूडेंट्स एंड 31 लाइक, बड़ी ना इंसाफी है ये तो। हाँ
ये तो नाइंसाफी हो गई यार। कम ऑन गाइज, हिट द लाइक बटन एवरीवन, व्हाट आर यू वेटिंग फॉर। हाँ एक्सेलेंट, चलो। सो गाइज, अभी जो मेथड मैं आपको सिखाने जा रहा हूं, ठीक है, उससे आप एक से लेके 125 नंबर के स्क्वायर्स बिल्कुल ऐसे चुटकियों में बता दोगे मुझे। 1 to 125 नंबर्स के स्क्वायर्स यू विल बी एबल टू आंसर इन अबाउट 3 to 4 सेकंड्स। जैसे अगर मैं आपको पूछता हूं व्हाट इज द स्क्वायर ऑफ 89, व्हाट इज द स्क्वायर ऑफ 89, सो आप सीधा मुझे बता दोगे सर इट्स 7921। इतना फास्ट आपका आंसर आएगा, इतना फास्ट कैलकुलेटर भी इतना फास्ट नहीं कर सकता। ठीक है, सो एवरीवन, यस प्लीज गेट रेडी फॉर दिस अमेजिंग टेक्निक। ओके, सो वी आर गोइंग टू लर्न सम मेथड्स फॉर स्क्वायर्स, क्योंकि कोई भी एंट्रेंस एग्जाम आप ले लो, चाहे बैंक एग्जाम ले लो या एमबीए एंट्रेंस एग्जाम ले लो, आपको एक से लेके 125 नंबर के स्क्वायर्स काफी फ्रिक्वेंटली यूज करने पड़ते हैं। यू रिक्वायर टू यूज दिस मैनी स्क्वायर्स। अभी इतने सारे स्क्वायर्स तो मैं याद नहीं रख सकता, तो मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया कि 1 to 25 के स्क्वायर्स आप याद कर लो, ये आपने याद कर लिए। अब हम दो मेथड सीखेंगे, बेस 50 मेथड एंड बेस 100 मेथड। दिस मेथड्स आर फ्रॉम वेदिक मैथ्स विच वॉज इन्वेंटेड बाई ऋषि मुनि समवेयर इन 16th-17th सेंचुरी, एंड दैट्स वाई यू विल फाइंड सम फनी नेम्स। बेस 50, बेस 100, बेबी को बेस पसंद है, ठीक है, ये थोड़ा अलग हो गया, बट ऐसे कुछ अलग अलग मेथड्स आएंगे आपको, राइट, एंड यू विल अंडरस्टैंड दैम एंड यू विल बी एबल टू क्विकली सॉल्व इट। सो लेट्स अंडरस्टैंड दिस गाइस, कम ऑन, चलो। या सो बेस 50 मेथड से जैसा मैंने कहा 26 से लेके 75 नंबर्स के हम स्क्वायर्स फाइंड कर पाएंगे। अब मैं एग्जांपल ले लेता हूं, सपोज मुझे 54 का स्क्वायर फाइंड करना है, ध्यान से सुनना मुझे, 54 का स्क्वायर फाइंड करना है। तो गाइस वैदिक मैथ्स है, वी आर टॉकिंग अबाउट वैदिक मैथ्स, तो वैदिक मैथ्स में नॉर्मली आंसर आपको पार्ट्स में मिलेंगे, तो यहां पे आंसर दो पार्ट में आएगा। दिस इज कॉल्ड लेफ्ट पार्ट ऑफ, दिस इज कॉल्ड राइट पार्ट ऑफ द आंसर, दिस इज कॉल्ड लेफ्ट पार्ट ऑफ द आंसर, दिस इज द फर्स्ट स्टेप। ओके, अब आपको क्या करना है, ये नंबर जो है आपका 54, उसको आप बेस से कंपेयर करोगे, यू विल कंपेयर इट विद द बेस। सो 54 50 से कम है या ज्यादा है? ज्यादा है। कितना ज्यादा है? 4 ज्यादा है। तो यहां पे राइट पार्ट में अब 4 का स्क्वायर लिखोगे। इज दैट क्लियर एवरीवन? मैंने क्या किया, फिर से एक बार, जो भी नंबर का स्क्वायर फाइंड करना था उसको मैंने 50 से कंपेयर किया, जितना ज्यादा है उसका स्क्वायर करके राइट पार्ट में लिखा। लेफ्ट पार्ट में क्या करेंगे, अब ये लेफ्ट पार्ट वाला ध्यान से सुनो, जितना भी आपका ज्यादा था नंबर उतना आप 25 में ऐड करोगे, 25 में ऐड करोगे। ये 25 आपको याद रख लेना है, इट्स पार्ट ऑफ द मेथड, हमेशा आप 25 में ही ऐड करोगे, याद रहेगा इतना। सो गाइस ये 25 प्लस 4 कितना आएगा, 29, 4 का स्क्वायर कितना आया 16, सो दिस इज द स्क्वायर ऑफ द नंबर 2916। यस सिद्धार्थ, यू हैव राइटली मेंशन दैट। क्या ये सबको समझ में आया दोस्तों? अगर समझ में आया तो जल्दी से मुझे थम्स अप दिखाओ, कम ऑन एवरीवन, क्विकली शो मी अ थम्स अप। मैं ऑफ कोर्स और 4 एग्जांपल लेने वाला हूं, आई एम गोइंग टू टेक 4 मोर एग्जांपल्स, बट क्या आपको आइडिया आ गया क्या करना है? आंसर दो पार्ट्स में आएगा, लेफ्ट पार्ट राइट पार्ट, कंपेयर द नंबर विद द बेस, जितना कम या ज्यादा है उसका स्क्वायर करके राइट पार्ट में लिख दो, और जितना ज्यादा है उतना 25 में ऐड करो, अगर कम होगा तो 25 से सब्ट्रैक्ट करेंगे, एज सिंपल एज दैट। यस, हाँ प्रिया इज सेइंग वंस अगेन, ओके, हाउ अबाउट अदर्स? चलो लेट्स टेक वन मोर एग्जाम्पल गाइज, हम बहुत सारे एग्जाम्पल लेने वाले हैं, डोंट वरी, प्लीज डोंट वरी, पे अटेंशन। एक और एग्जाम्पल ले लेता हूं, सपोज मुझे 42 का स्क्वायर फाइंड करना है। एवरी वन, आई वॉन्ट टू फाइंड आउट स्क्वायर ऑफ 42, फिर से आंसर मेरा दो पार्ट में आएगा, राइट पार्ट एंड लेफ्ट पार्ट। क्या करो, नंबर को कंपेयर करो 50 से, कितना कम है, यहां पे 8 कम है, सो राइट पार्ट में जितना कम है उसका स्क्वायर लिख दो, 8 square। यहां पे 4 ज्यादा था तो मैंने 4 का स्क्वायर लिखा, यहां पे 8 कम है तो 8 का स्क्वायर लिख दिया। अब गाइज ये नंबर आपका 8 कम है, इसलिए लेफ्ट पार्ट के लिए मैं क्या करूंगा, 25 में से वो 8 सब्ट्रैक करूंगा, कम है तो 25 से सब्ट्रैक करोगे, ज्यादा है तो 25 में ऐड करोगे। नहीं वैष्णवी, 16 नहीं आएगा, 3316 नहीं आएगा। लेट्स अंडरस्टैंड, 25 माइनस 8 कितना होगा, 17, 8 का स्क्वायर कितना होगा, 64, सो 1764 विल बी द स्क्वायर। एवरीवन इज दैट क्लियर, इज दैट क्लियर, कम ऑन क्विकली शो मी अ थम्स अप।
अगर ये दो एग्जाम्पल समझ में आए 54 का स्क्वायर और 42 का स्क्वायर तो जल्दी से मुझे थम्स अप दिखा दो। यस अमेजिंग। राइट ओके। अब गाइज यहां पे एक छोटा सा टर्म्स एंड कंडीशंस अप्लाइड है। प्लीज अंडरस्टैंड द टर्म्स एंड कंडीशंस आर अप्लाइड। मैंने ये एस्ट्रिक बना लिया। सो व्हाट आर दिस टर्म्स एंड कंडीशन गाइज? द कंडीशन इज राइट पार्ट में एग्जैक्टली टू डिजिट रिजल्ट होना चाहिए। राइट पार्ट में एग्जैक्टली टू डिजिट रिजल्ट होना चाहिए। जैसे 4 का स्क्वायर क्या आया था? 16। इट वॉज अ टू डिजिट नंबर। 8 का स्क्वायर क्या आया? 64। अगेन अ टू डिजिट नंबर। वॉट इफ आई गेट मोर देन टू डिजिट नंबर इन द राइट पार्ट या लेस देन टू डिजिट नंबर इन द राइट पार्ट? सो लेट्स अंडरस्टैंड दैट थिंग एवरीवन। अच्छा उससे पहले मैं आप सबको बता देता हूं, आज शाम को 6 बजे गाइज एट 6 PM मेरा DI का सेशन है। सो प्लीज अटेंड इट ओवर हियर इटसेल्फ। तो सब लोग अटेंड करोगे DI का सेशन। मैंने जस्ट कल से ही DI की नई सीरीज शुरू करी है, कैलकुलेशन बेस्ड DI फॉर कैट एंड सीमेंट। ओके तो अगर आप लोग अब तक मेरे ग्रुप में नहीं हो तो ज्वाइन माय टेलीग्राम ग्रुप, द लिंक हैज बीन प्रोवाइडेड इन द डिस्क्रिप्शन, ताकि आप कोई भी सेशन मिस ना करो। राइट ओके। सो गाइज वंस अगेन लेट्स टेक फ्यू मोर एग्जांपल्स। राइट सपोज मुझे 48 का स्क्वायर फाइंड करना है या मुझे 61 का स्क्वायर फाइंड करना है तो कैसे करेंगे? अब यहां पे देखो प्रॉब्लम क्या आएगा। जब मैं 48 का स्क्वायर फाइंड करना चाहता हूं तो 48 इज टू लेस देन 50, दो ही कम है 50 से। तो राइट पार्ट में क्या लिखेंगे? 2 स्क्वायर। और लेफ्ट पार्ट में क्या लिखेंगे? 25 माइनस 2। 25 माइनस 2 तो 23 आ जाएगा, लेकिन ये 2 स्क्वायर कितना आएगा? 4 आएगा। तो 4 को हम 2 डिजिट फॉर्म में कैसे लिख सकते हैं? कैन आई से 4 को मैं 2 डिजिट फॉर्म में 04 लिख सकता हूं? राइट सो इन द राइट पार्ट विल राइट 04 इंस्टेड ऑफ 4 विल राइट 04 बिकॉज वी वॉन्ट टू हैव 2 डिजिट रिजल्ट इन द राइट पार्ट। क्या ये सबको क्लियर है? इनफैक्ट काफी सारे स्टूडेंट्स ने तो पहले से ही बता दिया था कि यस इट शुड बी 2304, है ना? सेम वे गाइस, अगर मैं सपोज 61 का स्क्वायर लेता हूं, अब 61 50 से कितना ज्यादा है? कैन आई से 61 इज 11 मोर देन 50? सो राइट पार्ट क्या आएगा? 11 का स्क्वायर आएगा। और लेफ्ट पार्ट क्या आएगा? 25 प्लस 11। तो 25 प्लस 11 क्या होता है? 36। और 11 का स्क्वायर कितना होता है? 121। हमें कितने डिजिट रखने हैं? दो ही डिजिट रखने हैं। तो एक्स्ट्रा डिजिट को हम क्या करेंगे? ये दो डिजिट तो हम रख देंगे, लेकिन ये जो एक्स्ट्रा डिजिट है उसको क्या करेंगे? उसको कैरी ओवर कर देंगे लेफ्ट पार्ट में। तो 36 प्लस 1 कितना हो जाएगा? 37। और ये 21 एज इट इज। तो ये आपको छोटा सा एडजस्टमेंट करना था क्योंकि टर्म्स एंड कंडीशंस वर अप्लाइड। हाँ पल्लवी, अगर नंबर 50 से ज्यादा है तो 25 में ऐड करोगे जितना ज्यादा है उतना। अगर नंबर 50 से कम है तो 25 से सब्ट्रैक्ट करोगे। अगर राइट पार्ट में सिंगल डिजिट रिजल्ट आता है तो 0 इंसर्ट कर देना है। अगर 2 से ज्यादा डिजिट का रिजल्ट आता है तो एक्स्ट्रा डिजिट को कैरी ओवर कर देना है। इज दैट पॉइंट क्लियर एवरीवन? यस ऑसम। अच्छा किसी ने मुझे ये तो पूछा नहीं कि सर ये 25 ही क्यों, मतलब 26 क्यों नहीं, 35 क्यों नहीं, why 25? Aren't you curious कि सर हम हमेशा ये 25 में ही क्यों ऐड या सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं? Come on guys, what's the reason? Why do we only add in 25? अच्छा दो और लाइक बाकी है, जल्दी से मुझे दो लाइक दिला दो, 50 तक पहुंचा दो। Who will get me till 50? कौन मेरा हाफ सेंचुरी कंप्लीट कराएगा दोस्तों? Come on. Yes, so as Bharat Arvind mentioned, 50 square is 2500. Guys, that is the reason. 50 ka square 2500 hota hai. Let's understand it. Guys, jab maine aapko kaha 54 ka square find karo, to kya hum isko likh sakte hai 50 plus 4 whole square? Theek hai? Yahan pe main a square plus 2ab plus b square use karta hun, to kya aayega? 50 ka square kitna hoga? 2500 plus 2 times 50 into 4 आएगा plus 4 का square आएगा, correct? A square plus 2AB plus B square, ऐसा हो गया। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ 50 square plus 2AB plus this one,
ये कितना आ गया 2500 प्लस 400, ये 2 × 50 क्या हो जाएगा, हमेशा 100 ही होने वाला है, प्लस 16। तो चूंकि यहां पे दो डिजिट जीरो है इसलिए 16 एज इट इज आंसर में चला जाएगा, राइट। ये 16 एज इट इज आंसर में चला जाता है। और ये 25 में क्या ऐड करोगे आप, 4 ऐड करोगे तो कितना आएगा 29। तो पूरा वैदिक मैथ्स एलजीब्रिक फॉर्मूले को यूज करके बनाया गया है दोस्तों। क्या ये समझ में आया सबको? यस भरत, एज यू सेड दैट्स करेक्ट। यस गाइस, सो आई एम श्योर ऑल ऑफ यू आर क्लियर विद द मेथड्स दैट आई हैव एक्सप्लेन, राइट। सो आई थिंक आवर टाइम इज ओवर फॉर टुडे गाइस, एक घंटा निकल गया। आई एम श्योर ऑल ऑफ यू वुड हैव एंजॉयड दिस सेशन। सो सिमिलरली ज्वाइन मी एट 6 PM ऑन यूट्यूब एंड 8 PM ऑन अनअकैडमी ऐप, सो दैट यू कैन हैव रॉक सॉलिड प्रिपरेशन फॉर योर कैट 2021 और वट एवर अदर एंट्रेंस एग्जाम दैट यू आर प्रिपेरिंग फॉर। ठीक है, अगर आप बैंक एग्जाम के लिए भी प्रिपेयर कर रहे हो, दिस सीरीज ऑफ सेशंस विल बी इक्वली हेल्पफुल। मेरे हर एक सेशन, क्योंकि अल्टीमेटली सब में आती सेम चीज है ना। सो कीप अटेंडिंग गाइस एंड विल कीप लर्निंग। तो आज के लिए हम यहाँ पे रुकते हैं, टुमारो विल कंटिन्यू एंड विल गो इन अ वेरी स्टेप बाय स्टेप मैनर। वी रियली डोंट हैव एनी हरी कि हमें 10 दिन में खत्म करके रख देना है, ऐसा कुछ नहीं है, हम आराम से करेंगे उसको। या सो थैंक्स फॉर बींग हियर एंड थैंक्स फॉर लाइकिंग दिस सेशन गाइस। प्लीज डोंट फॉरगेट टू शेयर इट विथ योर फ्रेंड्स ऑल्सो। And this is my schedule, so this is how you can keep learning with me, right? So once again, you can take a screenshot of this. Don't forget to join my group and use my code SHA10 when you go for plus if you are looking for personal guidance. क्योंकि CAT preparation आपका एक साल तक चलने वाला है। Free sessions तो यहाँ पे भी हो रहे हैं, Unacademy app पे भी हो रहे हैं, लेकिन उसमें कैसे होते हैं, short series होते हैं, वो structured में नहीं जाता है। तो जो चीज़ आप यहाँ पे इधर उधर अटेंड कर करके आप 8-9 महीने में कंप्लीट करोगे, प्लस में वही चीज़ आपकी 4-5 महीने में कंप्लीट हो जाएगी, प्लस यू विल गेट माय पर्सनल गाइडेंस। तो जब भी आप थोड़ा सा डिमोटिवेटेड फील कर रहे हो और वेन एवर यू आर कन्फ्यूज्ड कि ये मुझसे नहीं हो रहा है, सो आई विल बी देयर टू हेल्प यू एंड दैट्स द रीजन यू शुड गो फॉर प्लस। सो डू नॉट फॉरगेट टू यूज कोड SHA10 एंड जॉइन मी फॉर माय प्लस बैचेस। दैट्स इट गाइस, कीप लर्निंग एंड लेट्स क्रैक इट। बाय बाय फॉर टुडे, सी यू नेक्स्ट टाइम।